छींकों के इलाज के लिए एक चीज़ बताता हूँ। आपके घर में जैतून का तेल है, सरसों का है, देसी घी है, इसको थोड़ा सा आधी चम्मच सर पर रखकर मालिश करें और वही ऑयल या घी आप दोनों नथनों में उंगली के साथ लगाएं और देखेंगे कि इंशाल्लाह आप सिर्फ 10 मिनट के अंदर आपकी छींकें ख़त्म हो गई हैं, चाहे कोई भी वजह हो। ये बेस्ट इलाज है, हम करनियाँ करें, जब भी ज़रूरत हो ऐसा करें, इंशाल्लाह आपकी छींकें बंद हो जाएंगी। अस्सलाम।